जी, तो आप ये देखिए, जो दुआएं इंशाल्लाह मददगार साबित होंगी, मैं इंशाल्लाह एक दफा आपके सामने रख देती हूँ। अल्लाह सुबहाना व तआला हम सबको बेहतरीन अंदाज से तौबा की तौफीक दे। रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना ला नकूनन्ना मिन अल-खासिरीन। अल्लाहुम्मा इन्ना नसअलुका तौबतन नसूहा क़ब्ल अल-मौत, गुफ़रानक रब्बना व इलैका अल-मसीर, रब्बि इग़फिर व अरहम व अंत खैरुर राहिमीन। اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني أنا عبدك، أنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أسرفت وما أنت عالم به مني، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم اغفر لي ذنبي كله، دقه وجله وأوله وآخره وعلانيته وسره. اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وأعوذ بك منك لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني واهدني وارزقني. اللهم إنا نسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي، واحفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي وفوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. سبحان الله وبحمده، أستغفر الله وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. جزاك الله خيرا كثيرا، بارك الله فيك. اسی طرح کے کئی استغفارات ہیں، اللہ تعالیٰ سے اس کوشش کیجیے گا، آگے پیچھے دیکھیے گا ہم سب قطع کر کیسے اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کریں. رمضان کا مہینہ ہے، بس اللہ سبحانہ و تعالیٰ میری اور آپ کی دعاؤں کو قبول کر لے اور واقعی ہمیں وہ بنا دے جیسا اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں. اللہ تعالیٰ میری اور آپ کے لیے آسان کرے، اللہ تعالیٰ ہم سب کی مغفرت کر دے، ہماری، ہمارے گھر والوں کی، تمام انسانیت کی، تمام امت مسلمہ کی. اللہ ہم سے راضی ہو جائے، اللہ کے نبی کی امت سے راضی ہو جائے، اور جو ہمارا پیغام ہے وہ لوگوں تک ہم پہنچانے میں کامیاب ہو جائیں، تاکہ کل اپنے اللہ کے آگے، اپنے رب العزت کے آگے سرخرو ہو سکیں. چلیے، جزاک اللہ خیر کثیرا، بارک اللہ فیک. ربنا آتینا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعین واجعلنا للمتقین اماما. ربنا ربی هب لی من الصالحین، رب ارحمهما كما ربیانی صغیرا. کسی دعا کے لیے کہنا تھا، کسی کی یہ ماں ہیں وہ گر گئی ہیں، کافی ان کو تکلیف ہے، تو پلیز آپ ان کو بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہم اغفر لہما وارحمہما کما ربیانی صغیرہ. جزاک اللہ خیر، بارک اللہ فیک. آپ کی باری ہے انشاءاللہ. کچھ لوگ ایڈمٹ ہونا چاہ رہے ہیں، دیکھو. او سبحان اللہ جی، آپ میں سے کتنے لوگ ہیں جو جسے کا جو شیئر کرنا چاہ رہے ہیں، کوئی شیئر کیجیے گا. آپ کو پتہ، آپ میں سے کتنے لوگ ہیں، آپ ذرا مائک بھی دے دیجیے گا نعمان نادیہ. کتنے لوگ ہیں جو آج کی اس سے شیئر کرنا چاہتے ہیں؟ الحمدللہ، کتنے لوگ ہیں؟ شابشی سسٹر بینا، پلیز آپ آ کے شیئر، تھوڑا سا آواز. توبہ کیسے؟ بہت عرصے کے بعد سارا کیس چل رہا ہے. ہاں، کتنا برا بھلا کہتے ہیں، انجام کو پہنچ گیا. ہمیں کبھی بھی
जी अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल आप सही कह रही हैं। और फिर मैं यही सोच रही थी ना, बाज़ोकात इंसान नेकी करके अल्लाह का वो कुर्ब नहीं पाता, जो बाज़ोकात गुनाह करके और फिर वो उसके अंदर जब ट्रायल में आता है तो वो जो अल्लाह के साथ एक ताल्लुक कनेक्शन होता है वो बड़ा, जैसे कहते हैं ना कि इंसान की जिंदगी बदल देता है। जैसे अपनी लास्ट में किस्सा देखा ना, तो कहने का मकसद है जब रूटीन की बातों का जिंदगी होती है, इस तरह की चीजें होती तो एहसास नहीं होता, लेकिन जब वाकई जैसे अभी सिस्टर ने अल्हम्दुलिल्लाह बताया तो वाकई हम ऐसे ही कह देते हैं ना, किसी भी गुनाह का आपको देखें, अपने आस पास ही अपने बच्चों को देखें नमाज में डेली, पता नहीं अंदर से क्या कुछ होने लगता है ना। हमें नहीं पता कि हम अपनी नेकी के जोन में, अल्लाह ना करे पता नहीं कितने कुछ, जिसे कहा जाए बड़े समझे, वो जो बच्चा जिसको एक दफा एहसास हो गया वो रो के तौबा मांग रहा है, वो कहाँ कहाँ के दर्जे को पहुंच गया। तो कभी भी लेट डाउन ना करें, बच्चे नमाज पढ़ेंगे इंशाल्लाह, बच्चे अल्लाह की इबादत करेंगे, लेकिन सबर के साथ, हिकमत के साथ, ठीक है ना। ठीक है, तो दुआई नहीं आई थी क्या उसके अंदर? ना दिया नहीं, सामने नहीं आई थी, कोई बात नहीं, इसमें भी खैर है जी। कौन शेयर करेगा आप में से? सिस्टर जी, सिस्टर फरीदा लाउडली बोलिएगा। हाँ, कोई क्लीन इंशाल्लाह। आवाज तो लड़के ने क्या कहा? सच्चा वाकया ऐसे जी जी बिल्कुल ऐसे ही लोग जी बिल्कुल। आप देखिए ना, अल्लाह ताला ने, अल्लाह के नबी कितने शफीक थे कि कैसे देखिए, जो गाम्दिया औरत और जिसे का जो जो माइज माइज असलमी रही रदी अल्लाह अनु के हवाले से देखा, तो सेम इसी तरह कुछ लोग ऐसे होते हैं कि ठीक है इंसान है, गलती हो गई, मैं और आप अपने रवैयों को चेक करें कि हम कैसे गुनाहगार के साथ मामला करते हैं। आज अल्लाह ने मुझे और आपको तौफीक दी है अपने कलाम को हाथ में उठा कर समझ कर पढ़ने की, तो अल्लाह ना करे कहीं इस नेकी के जोन में हम हर एक को, जिसे कहा जाए अल्लाह ना करे कि लेट डाउन करें और अपनी ही नेकी के जोन में गुम होकर बहुत ही ये फिर खसारे वाली बात हो जाएगी। जी सच में नहीं ना, माइक दीजिए, नहीं आप दे दीजिए, दे ले ले लीजिए, जता करना बारह वही सभी आमिया का हमने किस्ता पढ़ा और हम रसूल सलाम। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अनुसार करने का लड़ाई। तो इस आदमी ने बच्चे को मतलब बच्चा किसी और का था, प्रेगनेंसी थी, जब बच्चा डिलीवर किया उसने अपने माँ पे और फिर जगह से जाके लिया। क्या इसमें क्या मतलब दो डिफरेंट मतदाद नहीं? चीज मतजाद है? नहीं, इसमें मतजाद इस सेंस में नहीं कहेगा ना कि देखिए, एक आप किसी के, आपने वो हदीस सुनी कि जब आप किसी के ऐप को पर्दा डालते हैं तो कल कयामत के दिन अल्लाह आपके ऐप को पर्दा डालेगा, ठीक है ना। एक तो पहला स्टेप ये, दूसरा स्टेप ये देखिए कि उसने, वो नहीं चाह रहा था कि ये जो लड़की है इसका ऐप खोले, इसने सच बताया है, असल बात सच की है, ठीक है ना। उसने अल्लाह की खातिर सच बताया और उसको नदामत है, तभी तो कोई अपने गुनाह का ऐलान करेगा क्या, वो भी जबकि शादी हो गई है, कमरे के अंदर है, दोनों कपल्स हैं, कौन करेगा अपने गुनाहों को, पास्ट को कौन अपने शौहर को बताएगा? आप में से कौन है अपने पास्ट को शौहर को बताएंगे? किसी में हिम्मत है? मेरा नहीं ख्याल है मैं अपने पास्ट, अपनी जो मेरी चीजें, मैं किसी को बताना चाहूंगी, कोई भी नहीं चाहेगा। पहले भी कोई भी पास, आप देखिए इंसान है ना, को किससे गलती नहीं हो नहीं, जी,
जी, बिल्कुल। मगर उसने उसके उसके उस जी उसने उसके नहीं, शरीर तौर पर आप ये देखें, उसने उसको उस गिल्ट से बचाया। माँ, उसने दो काम किए। नंबर वन, एक तो देखे कि ना सिर्फ उसको माफ किया, फिर ये उसको पता है ये इसका बच्चा है, उसने क्या किया, उसकी इज्जत बचाने के लिए, उसके ऐप को छुपाने के लिए उसने जाके कहा कि तुम इसको यतीम खाने में डिलीवर करो, फिर हम लेकर आएंगे ताकि किसी को ये बात पता भी ना चले और लोग तुम्हारा बच्चा तुम्हारे पास भी रह जाए। सुभान अल्लाह। तो ये भी एक अल्लाह की रहमत है कि अल्लाह ताला किसी को इतना हिल्म दे दे कि वो अपनी उस औरत के साथ कैसे, जो कि ऑलरेडी प्रेग्नेंट है, उसके साथ कैसे डील करे। तो इसमें कोई गलत नहीं है, बल्कि ये अल्लाह ऐसे बहुत सारे लोगों, एक किसी बात पर किया कि स्कॉलर के पास जाता और वो बताता समस्या, उस पे वो स्कॉलर कहते हैं। स्कॉलर के पास गए ना, तो उन्होंने उसको मशवरा यही दिया कि तुम्हें अब देखिए, या तो फिर वो ऐलान करता, उस लड़की की रुसवाई होती, खानदान सारे। अब देखिए, किसी की इज्जत अगर आप बचा लेते, मुझे पता है कि मैंने किसी को गुनाह करते हुए देखा, मुझे पता है कि इन्होंने देख मैंने देखा, अब मैं ये कि मतलब ढांक देती हूँ, चलो अल्लाह ताला का गुरूर ही, मैं कह के चली जाती हूँ। एक होता है कि मैं सबको बताती फिर हूँ, अब इतनी बड़ी उसकी भी तो, जैसे आप सोचिए ना कि एक जो सिचुएशन है, वो चाहा चाहता तो ऐलान करता, माँ बाप पे चीखा चिल्लाता, सबके वो करता। जी हाँ जी, नहीं, वो इसलिए था कि उस वक्त उस दौर में जब ये होता था तो शरीयत नाफिज होती थी। आज कौन सा इस्लामिक मुल्क है इल्ला माशाल्लाह जहाँ शरीयत नाफिज होती है? क्या चीज? नहीं, मुकदमा गया ही नहीं ना, अदालत में गया ही नहीं, वहीं पे जिस जो जो माफ करने मुराद है कि उसने अल्लाह से तौबा की, और जिसके साथ उसका ताल्लुक था यानी शोहर के साथ, उसने माफ कर दिया। यही दियत के अंदर भी है, एहसास का बदला ले लो, अगर तुम्हें देना है तो उसके उसको ठीक है, आप उसको तलाक देने छोड़ दें, या फिर आप क्या करें कि मुआवजा ले लें, या फिर उसको माफ कर दें। तो उसने तो वही किया, उसने उसको माफ कर दिया। जब अल्लाह ताला इतने गुनाहों पे माफ करता है, तो ये रवैया भी वाकई ये स्कॉलर ही बता सकते हैं। मैं तो इतना सोच भी नहीं सकती, मैं तो बहुत ही अदना, और कहते हैं ना कि अल्लाह ताला मुझे माफ करे, मैं ये सोच के भी हैरान होती हूँ कि वाकई जो हमारे स्कॉलर्स हैं, अल्लाह ने जो उनको हिकमतें दी हैं और जो इल्म का बारकला समंदर बनाया, कैसे वो फैसले करते थे, इसी वजह से तो आज जिंदगी है। लेकिन उस दौर में ये बताना था कि गामदिया औरत तो आई, बार बार कहती रही, और वो शरीयत मदीने में इस्टेब्लिश हो रही थी, नाफिज की गई, कि ताकि आइंदा किसी की हिम्मत नहीं हो कि कोई भी शादीशुदा कपल इस तरह से जिना करे, या कोई भी कवाही लड़की या लड़का। लेकिन आज के दौर में इल्ला माशाल्लाह कोई कंट्री होंगे जहाँ शरीयत नाफिज होती है? अक्सर तो जिसे कहा जाए जिना आम है, हर बंदा जिसे कहा जाए मैरिड और अनमैरिड कपल जिना में इन्वॉल्व है। जी जिना कुछ कई दफा पूछा, जी बहुत दफा पूछा, लेकिन वो बार जी, क्योंकि वो सुकून नहीं था उसको, जिसे कहा था ना, गुनाह का एक बोझ होता है, एक गिल्ट होता है, जो इंसान को ना सोने देता है, ना खाने देता है, ना पीने देता है। जो लोग सफर कर चुके हैं वो इस बात को बहुत अच्छी तरह समझ सकते हैं कि उसका एक अजीब सा, जिसे कहा जा, बोझ होता है, और वाकई वो इंसान की नींदें उड़ा देता है। तो वही बात है कि जिसका ईमान, वो ये ना ईमान ही तो है जो हलचल मचाता है ना, फिर इंसान सुकून से नहीं सो सकता, उसको चैन चाहिए, हर इंसान पीस की तलाश में। तो कैसे निकलेगी तौबा का दर? अल्लाह अकबर, ये तौबा का दरवाजा है। चलिए, और किसने क्या सीखा? जी वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। जी माफी सुनिए, हाँ पता नहीं हिदायत ही नहीं मिल रही है।
तो हाल है हमारा, हमारी तरबियत, हमारा तस्किया, हमारा अखलाक, बस यही रह गया कि दिखाने को मैं और आप एक दूसरे के लिए अच्छे हैं, लेकिन घर में जाके देखें आप क्या हैं, मैं क्या हूँ, आप सब क्या हैं, कितना हमारी जिंदगियों के अंदर मतलब बहुत जरूरत है हमें इम्प्रूवमेंट की। और वो उसी वक्त होगा जब वाकई ईमान का नूर इस कुरान इस हदीस के जरिए से लेंगे। और कोई शेयर करना चाहता है इंशाल्लाह आज के, क्या सोच रहे हैं कि कोई, जी सिस्टर फहमिदा कहना चाह रही हैं कुछ? उधर आने से पहले कैसे हुआ है आप जैसे मैं ऐसे वो आने लगी थी जब भी क्या आ रहा हूँ तो मैं ऐसे देखने लगी थी बता रही थी अगर तो उसको डाका डाल के डाका डाल के देखा तो आस पास कहने लगी क्या मानता है तो मैं कह कमजोर भी हो वरना के साथ किसी ना किसी तरह से तल्लुक जोड़ना चाहिए और चाहता है कि अल्लाह ताला जी से वो अपने बंदे के लिए सब खैर कर बारकल्ला। और कोई कुछ शेयर करेगा तो दे दीजिए, क्या करो कभी जी क्विकली इंशाल्लाह दे दीजिए। वालेकुम, सकते बस 2 मिनट इंशाल्लाह। दीनदार के बारे में कि अगर मुझसे कोई गलती या होना हो तो उसमें देख पाप के बिल्कुल लिए देख करूँ कि हम ना छोटा है या बड़ा है तो सब दूसरे का भी देख करना चाहिए कि अल्लाह सुनने वाले के इंसान है उसमें तो यही है हमारे लिए कि छोटी सी कुछ अल्लाह, काबिल से अल्लाह ताला माफ करेगा आज आप इंशाल्लाह कोशिश, बारकल्लाह सर, वही था, कोशिश कीजिएगा। वैसे तो आपको पता है कि इतनी दफा ये सूटें पढ़ते हैं, आते आयते पढ़ते हैं, सीरी का टाइम भी इतना तेजी से होता है कि आप सीरी बनाएं, बच्चों को देखें, इस्तगफार करें, इस्तगफार भी है तो बस जबान पे रटी रटाई है, ये वाली कैफियत ही नहीं। जी ठीक है, तो फरिश्ते देखो करते ये भी ना हो जाए। हैं जी बिल्कुल, क्या होगा। तो बस आज आपने, आमीन आमीन, आज आपने बस 5 मिनट निकाला है, सिर्फ 5 मिनट तहज्जुद के वक्त में एक 5 मिनट अपने लिए निकाल लिया, तो पहले उठ जाए थोड़ा टाइम से, बस 5 मिनट में अपने सारे गुनाहों को, मैं भी कोशिश करूंगी अल्लाह मेरे लिए आसान कर दे, और आप भी एक दफा अपने रूह के बस अल्लाह से मांगना है, अम्मा युजीबुल मुत्तरा इज़ा दअहू यक्शिफु सू, बस अल्लाह ही आपके और मेरे गमों के लिए, दुखों के लिए काफी हो जाए। तो इंशाल्लाह आप लोग, हो सकता है रोज निकालते होंगे, लेकिन इस कदर जिंदगी बिजी है कि वाकई सही मानों में ये जो अल्लाह की तरफ तड़प के, ये जो अंदर एक होता ना, मैं इस्तग़फ़ार पढ़ रही हूँ, रब्बाना आतिना पढ़ रही हूँ, वो तो ठीक है, अल्लाह की तौफीक से जबान हरकत कर रही है, लेकिन जो दिल की पुकार है, उस आज आपने दिल से अपने रब को पुकारना है। और अब तो मैं जब दुआ मांग रही थी ना तो एकदम मुझे अपनी ये गलती का एहसास हुआ कि मेरे से पाकिस्तान में ये गलती जी हो अनजाने गई है तो माफ कर दे छोटी में, सी भी गलती पे किसी का दिन ना खराब हुआ हो किसी की अलहमदुलिल्लाह। गलती ना हुई हो और इंसान के दिल में पहुंचा देते हैं जी,
कुछ कह रही है ऑप्शन? क्या तकलीफ होती है, क्या देखा बिल्कुल, ये शर्मिंदगी। बच्चे पढ़ा, ये हमारी जिंदगी। हाँ आपको किसी चीज में लगे, बिल्कुल सही कह रही कि हम बात को मतलब इतना सर पे सवार होते हैं ना कि हमें खुद नहीं होता कि हमारी। तो बस यही है कि आज सिस्टर वही तक 1 मिनट ले लीजिएगा क्योंकि इनका ग्रुप से, तो मैं नहीं चाह रही कि नेक्स्ट 12:30 पे हमारी दूसरा इंग्लिश ग्रुप स्टार्ट होगा। तो जी दे दीजिए। बिल्कुल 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 जी जी हाँ जी, जिससे तकलीफ होती है आपसे कह रही, बिल्कुल आपको। और जी, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, अल्हम्दुलिल्लाह, जजाक अल्लाह। कल इसी पे बात करेंगे कि वो कैसे इबादुल रहमान झूठ के गवाह नहीं बनते, तो इंशाल्लाह कल यही टॉपिक है। अपने साथियों को लेकर आइए, जजाक अल्लाह खैर, अल्लाह ताला मुझसे और आपको तौबतन नसूहा की तौफीक दे। फिर अनाउंस करूंगी आप में से जितने लोग आना चाह रहे हैं, आपको पता है मंडे है ना 10 अप्रैल पे हमारा लास्ट है। अगर आप में से जो अपने गेस्ट को लाना चाह रहे हैं तो प्लीज आप सिस्टर अनीसा को या सिस्टर सीमा को रिसेप्शन पे बता दीजिए कि कौन है, तो प्लीज एक अंदाजे से बता दें ताकि अरेंजमेंट आसान हो जाए। तो प्लीज आपने थर्सडे तक या फ्राइडे तक, कल तक इंशाल्लाह आप बता दीजिए ताकि हमारा, क्योंकि किसी को भी ऑर्डर देने से पहले उसको टाइम देना चाहिए ना, तो प्लीज आप कल तक बता दें। जजाक अल्लाह खैर, बारक अल्लाह फीक, अल्लाह ताला हम सबको अपनी रहमत में छुपा लें। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम, व तुब अलैना इन्नका अंतत तवाबुर रहीम। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिका, अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता, अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून, व सलामुन अलल मुरसलीन, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। स्टूड आप सब सिस्टर्स प्लीज क्विकली ग्रुप में जाइए, क्योंकि आपको पता है कि आपको 12:20 तक यहाँ से निकलना है और आपके पास 12:04 हो चुके हैं। ठीक है, आपका ग्रुप है इंशाल्लाह। जजाकअल्लाह खैर, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी यहाँ पे चैरिटी का बॉक्स है, सबका भी इंशाल्लाह। आज आपने देखा कि आपको पता है कि यहाँ आप में से जो भी चैरिटी करना चाहता है तो प्लीज इस बॉक्स में डाल दीजिए। जजाकअल्लाह खैर।